الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا عنوان میں نے سورہ المشرا کی آیت وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ سے لیا ہے. سورہ المشرا کا ترجمہ بتا دوں میں، کیا ہم نے آپ کا سینہ نہیں کھول دیا اور وہ بوجھ جو آپ کی کمر توڑا تھا اس کو ہٹا نہیں دیا، اور آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند نہیں کیا؟ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، ہم نے آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک مشکل کے بعد آسانی ہے، مشکل کے بعد آسانی ہے. جب آپ اسے فارغ ہو جائیں تو اللہ کی یاد میں لگ جائیں. یہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ میں نے اس سے لیا ہے. اور میں بھی آیا تو مجھے جگنات آزاد صاحب کی ایک بھارت کے مسلمان اور نعت شریف دی، اچھا ہمارے کے زین العابدین صاحب ماشاءاللہ جب آتا ہوں میں کچھ نہ کچھ دیتے ہیں، اور یہ میرے لیے بڑی مستفید ہے، تو میرے ناموں میں اور ایک نام جڑ گیا آزاد صاحب کا. وہ دانا سبل مولا کل ختم الرسل، جس نے وہ دانا کل، مکمل دانا ہی دانا ہے، عقل مند یہ دانا کل، دانا سبل مولا کل ختم الرسل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی آسی و تہا. بلغ العلا بکمال ہی کشفت دجا بجمال ہی، یعنی اللہ کا کمال ہے تو صرف حضور کی ذات ہے، یعنی کمال اللہ کا کمال کی انتہا یہ ہے کہ سرکار دو عالم کی ذات ہے آپ کی پیدائش. بلغ العلا بکمال ہی کشفت دجا بے جمال ہی، حسن ایسا کہ یوسف کا حسن بھی مان پڑ جائے. حسنت جمی و خصال ہی، اخلاق ایسے کہ ایسے اخلاق نہ کبھی پہلے کسی میں تھے نہ بعد میں کسی میں ہوئے. حسنت جمی و خصال ہی، ساری بہترین خصلتیں آپ میں جمع کر دی گئیں. حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیزا داری، حسن کا یوسف، عیسیٰ کی روح، موسیٰ کا ید بیزا ہاتھ نکالے تو چمکتا ہے. اونچے خوبہ ہما دارن تو تنہا داری، وہ سب ایک طرف ہے اور آپ ایک طرف ہیں. حسن بھی ثابت نے کہا کہ میرے اشعار سے سرکار کی تعریف نہیں ہوئی ہے، ان کے ذکر سے میرے اشعار کی تعریف ہو گئی ہے. اور کسی نے کہا کہ اگر آپ کے قدم زمین پہ نہیں پڑتے تو مٹی سے ہمارے لیے تیمم پاک نہیں ہوتا. یہ سر کے قدموں کا معاملہ ہے کہ ان کے قدم زمین پہ آئے تو ہمارے لیے مٹی بھی پاک ہو گئی. چشم رحمت بکشا سوئے من اندار نظر، اے اللہ کے رسول ہم پہ بھی اپنی رحمت کی نظر ڈال دی جائے. قریشی لقبی ہاشمی و مطلبی، عنوان بڑا طویل ہے، مجھے ایک شعر یاد آ گیا. کبھی کوزے میں کسی نے کیا بند سمندروں کو، کوزہ کہتے کلیا جس کو ہم کہتے ہیں، کوئی سمندر اس میں بند کرتا ہے تو بتوں میں رب کو ڈھونڈے یہ تیری ہے کم نگاہی. تو سرکار کی بات کا ذکر کرنا وہ سمندر کو کوزے میں بند کرنے کے برابر ہے. اس کے لیے تو دن چاہیے، دنوں چاہیے، مہینوں چاہیے، کیونکہ کس ایک ٹاپک بھی اگر لے لیں گے تو ایک دن پورا چلے گا.
ये मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि मैं मुसलमान हूँ, अल्लाह के फल से मुसलमान घर में पैदा हुआ, अब हम सबको अल्लाह का करम है कि आप मुसलमान घर में पैदा हुए। मुझे अहमद दीदार साहब की एक तकरीर याद आती, फ्रॉम हिंदुइज्म टू इस्लाम। उन्होंने कहा कि उनके एक दोस्त थे पुजारी डरबन साउथ अफ्रीका के मंदिर, बहुत बड़े मंदिर के, वो कहते थे कि रास्ते अलग अलग हैं, मंदिर सबकी एक है। उन्होंने कहा मैं हत्तल इम्कान कोशिश किया समझाने की कि नहीं ऐसा नहीं है, ये गलत है, तो वो नहीं मानने तैयार थे। तो उनको याद आया कि एक अंग्रेजी मकोला है, चाइनीज़ मकोला है दरअसल, अ पिक्चर इज़ बेटर देन थाउजेंड वर्ड्स, एक तस्वीर हज़ारों अल्फाज से बेहतर है। तो वो लेके गए मस्जिद में, ले गए, ऐसा वजू होता है, ऐसी नमाज होती है, वो पंडित जी बड़े मुतासर हुए। उसके बाद बोले बड़ी अच्छी चीज़ है, चर्च में ले गए, बोले ये भी अच्छा है। मंदिर गए, जैसे मंदिर में घुसे तो गणेश की मूर्ति, तो अब अहमद दीदा साहब पूछे भाई ये क्या है, तो भगवान है। इनका सर हाथी का क्यों है, तो ऐसा है कि इनके बाप शिव जो है दुनिया के दौरे पे चले गए थे, छोटे बच्चे थे, वापस आए, मम्मा नहा रही थी, पार्वती अंदर नहीं जाने थे, तो शिव ने गुस्से में काट दिया। अब वो पार्वती आकर रोने लगी कि भर सूरत वो हाथी का सर जुड़ा दिए, बकौल हमारे मोदी साहब के हज़ारों साल पहले, जो कि वाकया भी नहीं है, ये किस्सा है, महाभारत एक किस्सा है, कोई यकीन ही नहीं है, इसकी कोई तारीख सबूत नहीं है। कहा कि उस जमाने में हम सर्जरी ऐसी थी जो जुड़ा दिए, हिंदुस्तान के वजीर आजम ये बात बोल रहा है, अफसोस की बात है। बहर सूरत तो ये हो गया। आगे बढ़े तो लिंग बोलते हैं मेल ऑर्गन को, अजुए तनासुल को मर्द के, उसको लिंग बोलते हैं वो। अब पुजारी से पूछिए ये क्या है, पुजारी शर्माए मुंह पे हाथ रखे, अब कैसा बताएगा कि ये चीज है, अच्छा ये भगवान है, हाँ अच्छा। और आगे बढ़े तो क्या योनि ने औरत का अजुए तनासुल, वो देखिए ये क्या है, अब पूरा कैसा बोलेगा पुजारी कि ये भी भगवान है, शर्म आ रही दो है। तो पब्लिक जो बैठी थी हंसने लगी, तो बड़े हजरत को गुस्सा आ गया, ये मैं वीडियो देखा, फ्रॉम हिंदुइज्म टू इस्लाम, मोहम्मद द ग्रेटेस्ट ऑडियो विजुअल मिरेकल ऑफ कुरान, बड़े अच्छे उनके तकारीर है। तो बड़े गुस्सा आ गया, कहने लगे शर्म की बात है, अल्लाह ताला ने तुमको इस जलालत से बचाया कि तुम मर्द क्या लिंग की पूजा करते हो, योनि की पूजा करते हो, बंदर की पूजा करते हो, तुम इस्लाम को क्या दे रहे हो। ये हम सब के लिए तो गौर करने की बात है। अल्लाह अगर आप मुसलमान घर में नहीं पैदा होते तो आज आप हाथी के सामने, सांप के सामने, बिल्ली के सामने, यहाँ तक चूहे के सामने, राजस्थान में चूहों का मंदिर है, मलेशिया में पेनांग जगह है, मैंने देखा सांपों का मंदिर है, और इसे हर जगह आप झुके होते, तीन के टुकड़े के सामने जूता रख दिया उसके सामने, और पेड़ पीपल के पेड़ पर कुछ लगा दिया सामने, हर जगह झुके होते। अल्लाह ने आपको इस चीज़ से बचाया, हर जगह से झुकने से बचाया, और आप अल्लाह के लिए क्या कर रहे हैं, हम अल्लाह के लिए क्या कर रहे हैं। आप सच जुड़िए, कई हिंदू बहुत अच्छे लोग हैं भाई, बड़े अच्छे, ऐसा नहीं कि सारे के सारे जो आरएसएस वाले हैं, मैं खुल के बोलता हूँ सब आरएसएस, आप सांप को कितना भी दूध पिलाइए डसने की आदत नहीं छोड़ता, फितरत है। तो इस तरह ये जो पार्टी है, ये जो ये संघ परिवार है, इनकी एक ही चीज़ है, इस्लाम और उस्मान दुश्मनी, इसके अलावा इनके पास कुछ है नहीं, कोई और आइडियोलॉजी नहीं है। मैं बहुत इनका मुताला कर चुका हूँ, मैं बंच ऑफ थाट्स गोलवारकर की, सावरकर की मैं पढ़ चुका, ये सब जो है कुछ भी नहीं, इनके पास एक ही चीज़ है, इस्लाम और उस्मान दुश्मनी। यहूदियों की नस्ल से ही है, इनके पास है कुछ कहते पतित पावन कुछ ऐसा, जो असल जो आरएसएस के ब्राह्मण हैं ये वो हैं जो यहूदी आए थे केरला में, आके यहाँ से लोगों से औरतों से शादियाँ किए, उनकी नस्ल है ये। यहूद अव्वल दिन से सरकार के ज़माने से इस्लाम के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, उन्हीं की नस्ल है, तो लामा हमारे खिलाफ साजिश करेंगे। और वो जो मुसलमान, वो कौन सा आरएसएस का कौन सा विंग है पता नहीं, माइनॉरिटी विंग जो भी है, या जो मैं उनसे बहस करना चाहता हूँ, मैं उनको बताना चाहता हूँ तुम मुसलमान नहीं हो, तुम्हारा नाम मुसलमान जैसा है, मुसलमान नाम से नहीं होता, हिंदू नाम से हो सकता, खाओ भगवान को ना माने। मुसलमान के लिए जरूरी है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, मानना ही नहीं है, जुबान से बोलना नहीं है, जुबान से बोलना नहीं है, जुबान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं, जुबान से बोलने से कुछ नहीं है। बहुत लोग हिंदुओं में, कई लोग ऐसे जैसे आपका ब्रह्म समाज है, आर्य समाज है, वो मूर्ति पूजा नहीं करते, वो एक ही मानते हैं, नहीं, जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु को नहीं मानेंगे ईमान मुकम्मल नहीं होता, सिर्फ ला इलाहा बोलने से नहीं होता। हालांकि हदीस है, सरकार ने कहा कि जिसने ला इलाहा कह दिया वो
اس کی مغفرت ہو جائے گی. ایک صاحب خوش تھا بھی خوشی خوشی بھاگے جا رہے تھے, حضرت عمر نے ہاتھ پکڑ لیا, کیا بات ہے؟ بولے سرکار نے, بولے چلو میرے ساتھ. لیکن سرکار آپ نے کہا؟ کہا ہاں. کہا سرکار رحم کیجیے, ایسا مت کیجیے ورنہ کل محمد صلی اللہ کو ماننے سے لوگ انکار کر دیں گے. جب تک محمد صلی اللہ کو نہیں مانیں گے تب اللہ کو پہچان ہی نہیں پائیں گے. اللہ کو پہچاننے کے لیے حضور کی ضرورت ہے. ابھی سورہ 3 تلاوت ہوئی, قسم ہے کھجور کی, قسم ہے زیتون کی, انسان بہترین حالت میں پیدا کیا گیا لیکن گرتے گرتے اسفل سافلین ہو گیا, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے. اور اس کے بعد کیا اللہ سارے حاکموں سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ جب اللہ سارے حاکموں سے بڑا حاکم ہے تو قانون بھی یہ کائنات کس کی ہے؟ آپ کے گھر میں کس کا حکم چلے گا؟ میرا نہیں چلے گا. تو کائنات کس کی ہے؟ کائنات کے مالک کا حکم چلے گا؟ کسی پارلیمنٹ کا نہیں چلے گا, کسی بادشاہ کا نہیں چلے گا, کسی ڈکٹیٹرشپ کا نہیں چلے گا, سعودی کے سلمان کا نہیں چلے گا. قانون چلے گا اللہ کا. اللہ قانون کیا؟ قرآن و حدیث. اسی کی کشمکش ہے, ساری کشمکش اسی کی ہے. مغربی دنیا ساری کی ساری نہیں چاہتی کہ جو یہ قانون نافذ ہو. ابھی برونو کے جو ہے بادشاہ نے کہہ دیا کہ بھائی اسلامی قانون کریں گے تو نیویارک ٹائمز وغیرہ ہر ایک ادارے لکھ رہا ہے کہ یہ ظالمانہ قانون ہے. تو برسات سرکار کی بات ہو رہی تو یہ سب چیزیں آنا ضروری ہے. سورہ علم نشہ ہم نے آپ کی خاطر آپ کا ذکر بلند کیا. میرا ایک چیلنج ہے ہر مذہب والے سے, سوائے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کسی مذہبی ہستی کے بارے میں تاریخی ثبوت نہیں دے سکتے. نوح کا ذکر ملے گا, آدم کا ملے گا, نوح کا ملے گا, ابراہیم کا ملے گا, کہاں سے ملے گا؟ مذہبی کتابوں سے, صحیفہ نوح سے, صحیفہ ابراہیم سے, توریت سے, زبور سے, انجیل سے, قرآن سے. تاریخی ثبوت تو ہے نہیں. بھائی دیکھیے اتنے پہلے پیدا ہوتے لیکن کس کو پتا کیا آتا ہے؟ ٹھیک ہے ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے, دو بیویاں تھیں, ایک کو لا کے یہاں چھوڑ دیے, بس یہی ہے. ان کے اخلاق کیسے تھے, ان کا کھانا پینا کیسا تھا, ان کا چلنا پھرنا کیسا تھا, ان کی بیویوں کے ساتھ سلوک کیسا تھا, انہوں نے کبھی حکومت قائم کی, انہوں نے کبھی سفیر بھیجے. سرکار دو عالم کی واحد ہستی ہے جس کی ایک ایک چیز ریکارڈڈ ہے. ہم نے ہی نہیں لکھی ہے, غیروں نے بھی لکھی ہے, موافقت میں بھی لکھی ہے, مخالفت میں بھی لکھی ہے. رام کا ذکر کہاں سے ملتا آپ کو؟ رامائن سے. رام کی کوئی تاریخ ملتی پوری زندگی پیدا ہوئے تھے, فلاں پیدا ہوئے تھے, رام نومی منائے گی, کوئی تاریخی ثبوت دے دو مجھے. کرشن کے بارے میں تاریخی ثبوت دے دو مجھے, بدھ کے بارے میں تاریخی ثبوت دے دو مجھے. صرف سرکار دو عالم سلام کی ایک ہستی ہے جس کی پیدائش سے لے کے وفات تک ہر چیز ایک ایک پل ریکارڈڈ کی گئی. آتا ہے کہ کھانے کیسے, بیویوں کے ساتھ کیسے سوتے تھے, وہ تک ریکارڈڈ ہے. یہ بھی ریکارڈڈ ہے کہ جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 3 بار تنبیہ کر دی سرکار کو, دوسرے لوگ چھپا لیتے اپنے, قرآن نے نہیں چھپایا. بیوی دو بیویوں نے, بی بی حفصہ, بی بی عائشہ نے, بی بی زینب کے پاس رک گئے کہ شاید آیا تھا آپ کو, شاید بڑا مرغوب تھا, وہ رک گئے تو جو انہوں نے کہا کہ ہم اس کی شاید کی برائی کریں گے, اور برائی کرنے لگے تو آپ غصے میں آئے, کہنے لگے غصہ سے مطلب یہ کہنے لگے میں ایسے شاید نہیں کھاؤں گا. اللہ تعالیٰ نے قرآن نے کہا کہ آپ حلال چیز کو حرام کرنے والے کون ہیں؟ ایک ابسا و طولا پڑھ لیجئے قرآن میں 3 پارے میں, کہ ایک نابینا صحابی سرکار کے پاس آئے, قریش کے سردار بیٹھے تھے, سرکار قریش کے سردار کو چاہتے کہ اگر یہ اسلام قبول کر لے تو سارا قریش کر لے گا. ان کو سمجھا رہے تھے, ام مکتوم نے کہا کہ کچھ مسئلہ پوچھا, آپ خاموش بیٹھے, دوسری بار پوچھا, تیسری بار آپ نے ہلکا جھڑک دیا تو آیا کہ تر شروع ہوا اندھے کے ساتھ. اندھے کے ساتھ آپ نے سختی کی, جو تو آپ کے پاس آ رہے ہیں ان کو چھوڑ رہے, جو آپ کو نہیں آنا چاہتے ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. آپ تھوڑی ہدایت دینے والے ہیں, آپ کا کام پہنچانا, ہدایت دینا تو ہمارا کام ہے, اللہ نے قرآن میں کہہ دیا. سورہ کہف اٹھا کے پڑھ لیجئے. یہودی نے پوچھا روح کیا چیز ہے, اصحاب صاحب کا واقعہ کیا ہے, آپ نے کل بتاؤں گا, نہیں بتایا. دوسرے نے پھر کیا, کل بتاؤں گا, پھر نہیں کل بتاؤں گا, پریشان رونے لگے. 40 دن گزر گئے, حضرت جبرائیل تشریف لائے, کہا کہ آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا, آپ نے نہیں کہا تھا کہ کل انشاءاللہ کل بتاؤں گا.
कुरान उठा के देख लीजिए, मैं कुरान से बात करूँ, कुरान हदीस से, आप मुझे टोक सकते हैं, आपको बिल्कुल हक है, अगर मैं बात आप समझते हैं मैं गलत कर रहा हूँ तो बिल्कुल टोक दीजिए मुझे। अब सरकार के बारे में आके जिक्र बुलंद किया, आज जब ये आयत उतरी, जब ये सूरत उतरी तो 25 आदमी मुसलमान नहीं थे मक्के में, तो कुरैश हंसने लगे, साहब इनके मानने वाले 25 तो नहीं, इनका जिक्र बुलंद हो गया। आज सूरज की पहली किरण फूटती है जापान में, किरण फूटने से पहले अजान होती है, जापान में भी मुसलमान हैं, वहाँ भी नमाज पढ़ी जाती है, मैंने कोरिया में मस्जिद में नमाज पढ़ी है, साउथ कोरिया में नमाज जो है अजान होती है, अजान में क्या होता है, अशहदुल्ला मोहम्मद रसूलुल्लाह होता कि नहीं होता, हर 2 मिनट को अजान होते जाती है, जैसे जैसे सूरज बढ़ते जाता अजान होते जाती है, जापान से लेकर अमेरिका तक, जब जापान में फजर होती है अमेरिका में ईशा, जब अमेरिका में ईशा तो यहाँ फजर, तो 24 घंटे किसका नाम चला हुआ, अशहदुल्ला मोहम्मद रसूलुल्लाह का चला या किसी और का चला हुआ है, और रफाना अलग का जिक्र, और रफाना अलग का जिक्र, हमने आपका जिक्र बुलंद किया, कोई है ये रखने के बाद अफसोस की बात है कि हम मुसलमान इसको पढ़ते नहीं हैं, हम ये जो है दलील पेश नहीं कर सकते गैरों के पास, बता दो चैलेंज है कि 24 घंटे किसका नाम चला हुआ है, मोहम्मद का चला हुआ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या किसी और का चला हुआ है, क्या हमें फख्र नहीं होना कि हम उस हस्ती के गुलाम हैं जिसका नाम 24 घंटे चला हुआ है, जिस पे जितना लिखा गया जितना बोला गया आज तक ना किसी पे लिखा गया ना किसी, जिस नाम मोहम्मद नाम जितने लोग रखे जाते हैं दुनिया में आज तक इतने ज्यादा तादाद में कोई और नाम रखे नहीं रखा गया, क्या हमें फख्र नहीं होना चाहिए, लेकिन क्या हमारे आमाल हमको फख्र करने की इजाजत देते हैं, हम अपने आमाल को देख रहे, नमाज हमसे नहीं होती, इकबाल ने बड़ा अच्छा कहा था, जाके होते हैं सब मस्जिद में सफारा तो गरीब, रहमत और रोज़ा जो करते हैं गवारा तो गरीब, नाम लेता अगर कोई हमारा तो गरीब, पर्दा रखता अगर कोई तुम्हारा तो गरीब, उमरा नशे दौलत में है गाफिल हमसे, उम्मत बेजा बाकी है गुरबा के दम से। सोचिए अपने अपने घरों में 12 बजे तक 1 बजे तक टीवी चलता है, दूसरे दिन 10 बजे से पहले नहीं उठते, हम डांटते हैं कभी, लेकिन एग्जाम अगर बराबर नहीं करके तो डांटते हैं बहुत ज़्यादा, फिक्र है कि बच्चा हमारा MBA कर ले, इंजीनियर के डॉक्टर कर ले, फिक्र ये नहीं कि बच्चे को कुरान हदीस भी थोड़ा बहुत आ जाए। मैं भी गुज़िश्ता बार अर्ज कर चुका, मैं भी कोई मदरसे का तालिब इल्म नहीं हूँ, मैं तो ऑलसेंस का तालिब हूँ, भाई भी मेरे ऑलसेंस के हैं, बहुत जूनियर है मुझसे, हाँ, लेकिन अल्लाह मेरे माँ बाप के मेरे बुजुर्गों की खबरों को नूर से भर दे, अल्लामा इकबाल की खबर को नूर से भर दे, उन तमाम उलमा की कबूर को नूर से भर दे जिनसे मैंने इस्तेफादा किया, मैं एक स्टूडेंट हूँ, मैं एक तालिब इल्म हूँ इस्लाम का, मैं कोई आलिम नहीं हूँ, ये मैं तालिब इल्म हूँ, मैं जो पढ़ता हूँ जो देखता हूँ अल्लाह के फज़्ल कोशिश करता हूँ कि रोज़ थोड़ा कुरान में तर्जुमे से पढ़ूँ, रोज़ सीरत का कुछ हिस्सा पढ़ूँ, रोज़ एक आध हदीस पढ़ लूँ, तो जो है ये कोशिश करता हूँ, जो बोलता हूँ मैं वहाँ से बोलता हूँ। सूरह अंबिया में 21 नंबर की सूरत है, आयत नंबर 107, ए नबी हमने आपके जहान वालों के लिए रहमत बना के भेजा, वमा अरसलना का इल्ला रहमतल आलमीन, किसी और के लिए भय आयत मूसा के लिए है, ईसा के लिए है, इब्राहिम के लिए है, किसी और के लिए कि हमको आप सारे जमान जहानों के लिए रहमत बना के भेजा, और हमको कहते हैं कि हमारा मजहब दहशतगर्दी का मजहब है, जिसका नबी रहमत है आलम दुनिया के लिए नहीं सारे आलमों के लिए, जिसका नबी रहमत है हम लोग दहशतगर्द हो सकते, तुमने हमको दहशतगर्द बनाया, तुमने सूरह शूरा एक शूरा है शायरों, एक शूरा है मशावरत, सूरह शूरा के आखिरी हिस्सा जाके देख लिए, अगर तुम पे जुल्म हुआ तो तुमको इजाजत है कि उतना बदला लो, उससे बढ़ के अगर लोगे तो जालिम हो गए, लेकिन अगर तुम माफ कर दो तो ये बेहतरीन काम है, वो दूसरी बात है, आप में माफ करने की सलाहियत मेरे में नहीं है, मुझे एक थप्पड़ मैं भी थप्पड़ मारूंगा, मैं ईसा अलैहिस्सलाम की तालीम देने की एक थप्पड़ मार दो दूसरा का ला के कर दूं मैं नहीं, जब तुम मुझे दीवार पे धकेल दे जाओ, मेरा भी गांधी ने कहा था कि योर फिस्ट स्टार्ट वेयर माई नोज, योर फिस्ट एट इज वेयर माई नोज स्टार्ट, तुम्हारी घूसा वहां रुक जाएगा जहां मेरी नाक शुरू हो जाएगी, नाक पे मारोगे तो मैं भी मारूंगा, तुम हमको दिन रात कत्ल करते हो, एक इत्तेफाक से एक शेर याद आ गया मुझे, चाक कर दो पेटों को कत्ल कर दो बच्चों को, चाक कर दो बेटों को कत्ल कर दो बच्चों को, कातिलाने मुस्लिम को फांसियां नहीं होती,
दाढ़ियां भी रखते हैं, महल भी रख बनाते हैं, अल्लाह के फकीरों की कोठियां नहीं होती। जिहाद की जरूरत क्या, शेख का फतवा है। शेख साहब बोलने तो अपना जिहाद की बात ही मत करो, जिक्र ही मत करो, सीबीआई वाले आ जाएंगे। कुरान बोल रहा है जिहाद के बगैर जिंदगी नहीं है। जिहाद के माने क्या, स्ट्राइव फॉर स्ट्रगल, कोशिश, कोशिश के बगैर जिंदगी। कीड़ा भी बिल से निकलता है कोशिश, रिस्क की तलाश में। चिड़िया भी उड़ते रहती है, घोंसला बनाती है बच्चों से दाने चुन। कायनात की हर चीज, इकबाल ने कहा कि अभी ये कायनात ना मुकम्मल है शायद, कि आ रही है दमादम सदाए कुन फैकून, कि चली भी अब आप रोज देखते गैलेक्सी में आज इतने सितारे पैदा हो गए। और तो कायनात तो जिस जिहाद में है, जिहाद के बगैर, मोदी भी जिहाद कर रहा है, जिहाद के बगैर जिंदगी नहीं है, देर सर्वाइवल विदाउट जिहाद। लेकिन मौलवी साहब का, शेख साहब का फतवा क्या, जिहाद की जरूरत क्या, शेख का है फतवा है। बुजदिलों के हाथों में लाठियां नहीं होती, समझे, बुजदिल के हाथ में लाठी होती, लाठी रखना पड़ता। आप लाठी छोड़े तभी आपका यह हशर होगा। सूरह अनफाल की आयत नंबर 60, सूरह सबा की आयत नंबर 9-10 या 10-11, सूरह हदीद की आयत नंबर 25 जाके पढ़ लो, आपको हथियार का हुक्म है रखने का। तो फरमाया रहमत है। और सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 21 में है कि दर हकीकत तुम लोगों के लिए अल्लाह के रसूल में एक बेहतरीन कामिल नमूना है। प्रोफेसर कृष्णा राव मैसूर ने प्रोफेसर एक किताब क्या है, मोहम्मद द प्रॉफिट ऑफ इस्लाम, वो कहता है कि हुकूमत हो, बादशाहत हो, जंग हो, अदल हो, बाप हो, शौहर हो, जिंदगी का हर हिस्से में अगर कोई जात वाकई, अगर कोई जात मुकम्मल है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। मैं नहीं कह रहा, प्रोफेसर कृष्णा राव कह रहा। इसी सूरत के आयत नंबर 40 में फरमाते हैं, मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं और रसूल और खातिमुन नबीन है। आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। उसके बाद अगर कोई शख्स दावा करता है कि मैं नबी हूं, वो किज़्ज़ाब है, झूठा है, मलऊन है। ये दावा कर सकता है कि मैं मुस्लिम हूं, मैं लोगों की इस्लाह करने आऊं, लेकिन नबूवत का दावा खत्म हो गया। मैं बता दिया कि आपके सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 40, किसी के बाप नहीं है, मुंह बोला बेटा बेटा नहीं होता, बाप नहीं है, सिर्फ अपनी औलाद के खून का रिश्ता रिश्ता है, और वो अल्लाह के आखिरी नबी हैं। इसी में इरशाद हुआ आयत नंबर 45 में, हमने आपको भेजा बनाकर बशारत देने वाला और डराने वाला। एक तरफ खुशखबरी दे रहे हैं, एक दूसरी तरफ डरा भी रहे हैं। खुशखबरी दे रहे कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने अपनी रहमत का एक हिस्सा इस कायनात के, बाकी सारे हिस्से अपने पास रखें, माफ कर दूंगा। तो कोई है माफी चाहने वाला, मैं माफ कर दूंगा, सिवाय शिर्क और किसी दूसरे का हक मारे, किसी पर जुल्म किए, इसको छोड़ के हर चीज माफ कर दूंगा। उसके आगे है हुक्म है, ए लोगो जो ईमान लाए, अल्लाह और उसके रसूल और मलाइका दुरूद भेजते नबी पे, तुम भी दुरूद भेजो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। आले इमरान आयत नंबर 3, ए नबी लोगों से कह दो कि अगर हकीकत में तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी अख्तियार करो। रसूलल्लाह कह रहे मेरी पैरवी अख्तियार करो, जुलूस से निकाल के मोहब्बत मत दिखाओ। मैं नमाज पढ़ता था, तुम भी नमाज पढ़ो। मैं जकात देता, तुम भी जकात दो। मैं लोगों के हक अदा करता, तुम भी लोगों के हक अदा करो। मैं किसी का हक नहीं मारता, तुम भी लोगों का हक मत मारो। मैं गीबत नहीं करता, तुम भी गीबत मत करो। मैं झूठ नहीं बोलता, तुम भी झूठ मत बोलो। ये मोहब्बत का तकाजा है, मोहब्बत का तकाजा नहीं है सड़कों पर हुआ करते फिरना। मैं नहीं कह रहा, कुरान कह रहा है। अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते तो रसूल की पैरवी करो और कामिल नमूना बना के भेजा। कामिल नमूना कौन होता, वो शख्स जो जिंदगी के हर मामले में कमाल की तस्वीर है, कमाल की तस्वीर। कोई झोल बता दो सरकार की जिंदगी में, एक झोल बता दो। मैं मुसलमानों की बातें नहीं कर रहा हूं, मैंने अंग्रेजों की किताबें पढ़ी हैं सरकार पे। मोहम्मद दट मक्का, मोहम्मद दट बाग बाई वाइट, एक नन है, ये क्रिश्चियन होती है ना, सिस्टर्स वगैरह जो होती है जुब्बा डाल के, उसने केरे नाम से उसने किताब लिखी, मोहम्मद द प्रॉफिट, इतनी मोटी किताब, क्या तहकीक करके लिखी है कि साहब आप सोच नहीं सकते। मैं कुरान, सरकार की सीरत पढ़ने के बाद ये दावा करता हूं कि तारीख इंसानी में एक मिसाल सरकार की तरह की बता दी जाए, एक ही मिसाल, जैसे अल्लाह ने दावा किया कि एक आयत हमारी कुरान की तरह बना के लाओ। मैं आज दावा करूं कि एक इंसान में वो बता दो जो हुजूर सलाम से मुकाबला कर सकते हो तुम।
سورہ قلم کی آیت نمبر 4، وَإِنَّكَ عَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، ہم نے آپ کو اخلاق کے بلند ترین مرتبے پہ فائز کیا. آپ کے اخلاق ایسے تھے کہ ایک بار راستے سے گزر رہے ہیں، ایک بوڑھی عورت کھڑی بھی ہے، گٹھری سامان کی رکھی ہوئی ہے، آپ کا کہا تھا کہ ہر ایک کی مدد کرتے تھے، بولے اماں کہیں جانا ہے؟ کہاں بیٹا جانا ہے؟ گٹھری اٹھا لی، کہاں جانا ہے بیٹا؟ بولے بستی کے باہر جانا ہے. بستی کے باہر کیوں جانا ہے؟ بولے مجھے پتا لگا کہ کوئی محمد نام کا آدمی پیدا ہوا جو باپ کو بیٹے سے جدا کر رہا ہے، ماں کو بیٹی سے جدا کر رہا ہے، خاندانوں کے ٹکڑے کر رہا ہے، اس کی باتوں میں جادو، اس سے بچ کے جانا چاہتی ہوں. سرکار کی جگہ ہم ہوتے تو گٹری اس کے منہ پہ مارتے، بولتے میں تیری مدد کر رہا، مجھے گالی دے رہی ہے تو. آپ چلتے چلے، جہاں جانا تھا رکھ دیے. انہیں مجھے کیا اجرت دوں؟ بولے میں آپ سے اجرت نہیں لوں گا. بولے نہ آپ کا نام کیا؟ میں آپ کو اپنا نام نہیں بناؤں گا، نہیں بتاؤں گا نام. بولے کیوں نہیں بتائیں گے؟ نہیں نہیں بتاؤں گا. ہاتھ پکڑ لی، بولے بتاؤ نام. بولے میرا نام سن کے آپ کو اماں دکھ ہوگا، اس لیے نہیں بتاؤں گا نام. نہیں بتائیے. یہاں ایک مسئلہ پیدا ہوتا ہے، سن لیجیے آپ. بتائیے بغیر نہیں چھوڑتی میں. اماں میں وہی محمد ہوں جس سے بچے تو آپ یہاں ہیں. اگر آپ وہ محمد ہیں تو ہاتھ بڑھائیے، میں ایمان لاتی ہوں. ایک عورت پڑوسن کوڑا پھینکتی گھر میں، کانٹے بچھاتی راستے میں، ایک دن پتہ لگا خاموشی، کچھ بھی گڑبڑ نہیں، عبادت کرتے ہنگامہ کرتی، تو پتہ لگا بیمار ہے، 3 دن جائے اس کی تماشداری. اور ہمارا اصول کیا ہے؟ ہم اختلاف برداشت نہیں کر سکتے. حیا اللہ صلی اللہ سے پہلے کیسا کھڑا ہو گیا؟ مارا ماری مسجد میں. رفع یدین کیسا کیے؟ مارا ماری مسجد میں. آمین زور سے کیسا بولے؟ ہنگامہ مسجد میں. آپ اس کی خبر کا جواب دیں گے؟ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ. ہر شخص ایک ذرہ برابر نیکی بھی دیکھ لے گا، برائی بھی دیکھ لے گا. آپ جائیں گے؟ آپ کا جب رسول کا کام ہے پہنچا دینا، آپ کون زبردستی کرنے والے؟ میں آمین زور سے بولتا ہوں کہ آسین ایسا بولتا ہوں. آپ مجھے سمجھا دیجیے کہ یہ غلط طریق ہے، اس کے بعد غلط بھی اگر میں کرتا تو میری قبر کا جواب میں دوں گا، آپ نہیں دیں گے. آپ جائیے پرانے شہر مساجد دیکھیے، حیا اللہ صلی اللہ پہلے کھڑے رہے تو ایسے دیکھتے جیسے کوئی یہودی آ گیا ہے. مسجد اویسی پورا ہے، وہاں گارڈن ڈور میں وہاں رہتا تھا. گارڈن ڈور میں پہلے مسجد کو چلے گیا، جمعہ کو دیر ہوئی تھی تو وہاں پہ گیا تو امام صاحب تقریر کر رہے ہیں، بولے جو رفع یدین کرتے ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھنا. تو امام شافعی کے پیچھے نماز مت پڑھو، امام احمد بن حنبل کے پیچھے نماز مت پڑھو، وہ لوگ رفع یدین کرتے تھے، تو ان کو مسلمان مت مانو تم. کیا ہے یہ جہالت کی انتہا؟ وَبِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. رسول نے کہا کہ اللہ کی رسی، قرآن کو مضبوطی سے باندھ پکڑ لو اور تفرقہ مت کرو. تفرقہ کرنے والے اسلام دشمن ہیں. کتنی بڑی داڑھی کیوں نہ ہو، 50 حج کیوں نہ ہوں، 100 عمرے کیوں نہ ہوں، رات رات بھر تہجد کیوں نہ ہو، یہ سب اسلام دشمن ہیں جو مسلمانوں میں تفرقہ پیدا کرتے ہیں. اللہ ہم کو محفوظ رکھے اس چیز سے. ہم بات بتا دیں گے، آپ اختلاف کا آپ کو حق ہے، ہمارے منہ پہ اختلاف کا حق ہے. اگر آپ کی بات ہمارے سمجھ میں آ رہی ہے ہم اپنی غلطی مانیں، نہیں سمجھ آئے تو ہم بولے ٹھیک ہے آپ اپنا کام کیجیے، ہم اپنا کام کریں. لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. سورہ مزمل میں ہے کہ ایک نصیحت ہے، جس کا چیز چاہے مانے، جس کا چیز چاہے نہ مانے. اسی طرح سورہ کہف میں بھی یہ ہے کہ یہ ایک ہدایت ہے، جس کا چیز چاہے مانے، جس کا اللہ تعالیٰ کرے کہ جس کا چیز چاہے مانے نہ مانے. آپ کون زبردستی کرنے والے؟ آپ کون زبردستی کرنے والے کہ میں حیا اللہ صلی اللہ سے پہلے کھڑے رہوں؟ آپ کون زبردستی کرنے والے کہ میں ٹوپی پہن کے نماز پڑھوں؟ آپ کون؟ آپ کا کام بولنا ہے، بول دیے، بہت اچھی بات ہے، اللہ آپ کو اس کا اجر دے. لیکن آپ زبردستی کرو نہ، میں کوئی زبردستی کرنے والا ہوں کہ میری بات مانو سو مانو، نہیں، مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا کسی کو زبردستی. میری اولاد پہ بھی زبردستی کرنے کا حق نہیں پہنچتا، اس کے دینی مسئلے میں. اگر اس کا مسئلہ کا الگ ہے تو ٹھیک ہے، فبہا، مسلمان ہے کافی ہے میرے لیے. تمام مسلمان ایک جسم واحد کی طرح، حدیث سنا رہا ہوں، سارے مسلمان ایک جسم واحد کی طرح ہے. ناخن کو تکلیف پہنچتی تو سارے مسلمانوں کو تکلیف، سارے جسم کو تکلیف پہنچتی ہے، پہنچتی ہم کو تکلیف. آصف آکے کو ریپ ہوا مندر میں، 7 سال کی بچی کا. اس کے بعد اس کا مرڈر ہوا اور اس کے وکیل، ہندو وکیل اس کے لے کے جا رہی ہے ایف آئی آر کر، تو ایف آئی آر نہیں کرنے دے رہے تھے. اور ہمارے یہ اقلیت مورچہ کے بی جے پی کے لوگ ان کا ساتھ دیتے؟ اللہ نہ کرے کبھی ساتھ دوں میں. 10,000 کروڑ دینے کی حکومت دے دے، گورنری دے دے، اللہ نہ کرے میں بھول سکوں گا اس بچی کو؟ آپ کی بیٹی میری بیٹی ہوتی تو کیا کرتے آپ، بھول جاتے؟ کیسے ساتھ دیتے آپ قاتلوں کا؟
हम मुसलमान एक उम्मत है, हम कौम नहीं है, गलत फहमी है। कौम बनती है नस्ल से, जुबान से, मुल्क से। हिंदुस्तानी कौम नस्ल है, ब्राह्मण कौम, यहूदी कौम, बंगाली है बंगाली कौम, मुसलमान सारे एक उम्मत है, उम्मत वाहिदा। कुरान में कहा उम्मत वाहिदा, तुम एक ही उम्मत हो, उम्मत वस्त, दरमियानी उम्मत हो, तुम एक्सट्रीम में नहीं जाते, इधर भी नहीं इधर भी नहीं, शिद्दत पसंदी नहीं है तुम्हारे पास, तो उम्मत है। उम्मत वो होते हैं जो किसी अकीदे के बिना पर एक जा होते हैं। चुनाचे जापान से अमरीका के जितने मुसलमान हैं सब ला इलाहा मुहम्मदुर्रसूलुल्लाह के मानने वाले हैं, हम सब एक उम्मत हैं। और ये उम्मत किसने बनाई? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। 23 साल की कलील मुद्दत में जंगजू, जालिम, जानी, शराबी, जालिम, बच्चों को दफन करने वाले, बेशरम अपनी औरतों को दूसरों, उन सबको ऐसा 23 साल में ऐसा इनकलाब लाया कि इससे बेहतर कौम ना दुनिया ने कभी देखी, सहाबा कराम की ना दुनिया आज आखिर में कभी देखेगी। सहाबी कोई नहीं बन सकता, बड़े से बड़ा बुजुर्ग बन जाएगा, अब्दुल खादर जिलानी बन सकते हैं, मोहिद्दीन चिश्ती बन सकते हैं, आप इबादत रियादत से तो अल्लाह उसको बना देगा, लेकिन सहाबी नहीं बन सकते कोई, क्योंकि सहाबी की तरबियत रसूल के दामन में हुई है। ये तो हमने बात कर दी, अब थोड़ा सा इस पे आना है कि अरे साहब घड़ी बंद ही है, वक्त का पता ही नहीं चल रहा। अच्छा ठीक है, ये घड़ी बंद ही है। तो सरकार की बेसत का मकसद क्या है? इबादत करने को, एक तो इबादत है, एक इबादत है। इबादत क्या है? नमाज, रोजा, कर्ज, कुर्बानी, ये इस पे तो हम मत। इबादत क्या है? इबादत है एक मुकम्मल जिंदगी अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक गुजारी जाए, ये इबादत है। इबादत के लिए फरिश्ते कम नहीं थे, कायनात की हर चीज़ करती थी, रेत का जर्रा जर्रा भी अल्लाह की इबादत करता था, अल्लाह का जिक्र करता था, चिड़ियाँ भी चहचहाने में अल्लाह का जिक्र करती है। फिर रसूलल्लाह को क्यों भेजा, पैगंबर को क्यों भेजा? इसलिए कि आदम को भेजा, अल्लाह ताला को मालूम था एक यहाँ पे थोड़ा तकदीर का मसला आ जाएगा। आमतौर पे वो मीर तकी मीर ने कहा था, नाहक मजबूरों पर तोहमत है मुख्तारी की, चाहे हैं सो आप करें, अब हमको अब बदनाम किया। तो अल्लाह ताला, मैं शराब पी रहा हूँ तो अल्लाह की वो है ना, अल्लाह की मर्ज़ी के ऊपर पत्ता भी नहीं हिलता, तो वो जो कहते भाई पत्ता नहीं हिलता तो मैं शराब पी रहा हूँ तो अल्लाह की मर्ज़ी थी इसलिए पी रहा हूँ, मैं जिना कर रहा हूँ तो अल्लाह की मर्ज़ी इसलिए जिना कर रहा हूँ मैं, तो माज़ अल्लाह, अल्लाह माफ़ करे। ये तो अल्लाह पर इल्ज़ाम है। एक चीज़ है प्री नॉलेज, एक चीज़ है प्री डिटर्मिनेशन, एक चीज़ है कि पहले तय कर ले, एक चीज़ है कि पहले मालूम हो। अल्लाह ताला को मालूम था, शाहिद हकीम को जितना समझाओ फिर भी जाके जुआ खेलेगा, तब अल्लाह ताला ने लिख दिया, वरना अल्लाह जालिम हो जाएगा। अगर अल्लाह मेरी किस्मत में शराब लिखा है फिर मैं शराब पिया तो मुझे सजा किस बात की दे रहे, जगह आप कर लिए नहीं। अल्लाह ताला को मालूम था कि मैं सुख पैदा कर रहा हूँ, इसकी फितरत में एक चीज़ चुना थे वो पेट में है ना, कि सात पर्दों के अंदर कोई नहीं जानता अंदर क्या है। आज साइन बोर्ड तो सब नजर आ रहा है, बेटा है बेटी है नहीं है, बीमार है, हर चीज नजर गई, तो झूठ होगा नहीं, मतलब वो नहीं है। मतलब ये कि उस इंसान की सिफात क्या होंगी सिवाय अल्लाह के कोई नहीं जानता। नेक होगा, बद होगा, जालिम होगा, रहमदिल होगा, काफिर होगा, मुशिक होगा, मोमिन होगा, मुलीद होगा, इसी पर अल्लाह जानते हैं, वो कोई वो नहीं जानता। वो सिफात से ताल्लुक है, उसके जिस्म से ताल्लुक नहीं है, बनावट से ताल्लुक नहीं है इसका। तो इसी तरह अल्लाह ताला को मालूम था कि फला आदमी, मिसाल के तौर अबू लहब, अल्लाह को मालूम था कि यह जिंदगी भर मुखालिफ, तब उसकी खिदमत में दोज़ख लिख दी। ये नहीं कि पहले से लिख के फिर तो अल्लाह पे ज़ालिम हो, माज़ा अल्लाह। तो जब अल्लाह ताला की कायनात है तो हुजूर सलाम का मकसद क्या था? वो है एक सूरह तौबा आयत नंबर 33, सूरह फतह आयत नंबर 28, सूरह सब आयत नंबर 9, वही तो है जिसने अपने रसूल को हिदायत और दीन हक के साथ भेजा ताकि दूसरे दीनों पर गालिब कर दे। यानी इसके माने और भी दीन है इस्लाम के लिए हुआ। हिदायत क्या? कुरान मजीद। दीन क्या चीज है? दीन ये है अलैहिस्सल्लाहु अहकमुल हाकिमीन। क्या वो सारे हाकिमों से बड़ा हाकिम नहीं है? वो हाकिम आला है, हाकिम आला है तो हम सब उसके सामने सर्व सुजूद हो जाए, हम उसका कानून माने, कानून देने का भी हक उसी का है। इसको कायम करना,
एक इंसाफ पसंद कानून नाफिज करना, जहां हर एक को, एक औरत यमन से निकल के आती है मदीना तक सर पे सोने की गठरी रखी हुई, कोई नहीं छेड़ता। आज भी मदीना मुनव्वरा जो तशरीफ ले गए, जाके देखें, वह अदा का वक्त हो गया, आपको उसको जो 5000 रियाल देना है, वो बोलता रखो रखो, अदा की नमाज को जाता, पर्दा भी नहीं डालता, सोने की दुकान पर वैसे ही चले जाता। ये कोई और चीज दे सकती है? दुनिया का कोई कानून दे सकता? शराबबंदी का हुक्म आया तो लोगों ने शराब सारे के सारे तोड़ के सड़कों पे बहा दिए। चुनाचे यहाँ बेगमपेट पे वली उद्दौला की देवड़ी है, वहाँ पे उनके पास दुनिया की बेहतरीन शराब हुआ करती थी। उन्होंने सरकार को ख्वाब में देखा, उठे रोए, कहा कि जितनी बोतलें हैं सब तोड़ के फेंक दो। लोगों ने कहा कि ये तो करोड़ों का मालियत का बेच देंगे। बोले तो अब सरकार को देखने बाद में बेचूँ? तो आने सारी शराब उन्होंने सड़कों पे बहा दी। अब गए मदीने में, वहाँ पर गए, सुना मैं कि मदीने की सीढ़ियों पे इंतकाल हुआ, अल्लाह उनकी मगफरत करे। इस तरह मेरे उस्ताद होते थे स्पोर्ट्स अथॉरिटी उस्मानी यूनिवर्सिटी के चीफ स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजर गौस मोहम्मद साहब, पद्मश्री टेनिस के बेहतरीन खिलाड़ी, अल्लाह माफ करे, शराब पीते थे, लेकिन सरकार को 3 बार ख्वाब में देखा, सब छोड़ दिए हलक के कैंसर से। तो बीवी बोलती थी कि जो है अल्लाह आपको बड़ी आजमाइश में, बोले नहीं बोलना, नहीं बोलना ऐसी बात, अल्लाह की मर्जी। ये मोमिन है। सूरे हुजरात में है, ए रसूल ये बुद्धू कहते कि हम ईमान लाए, कह लो तुम्हारे अभी ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ, तुम तो मुस्लिम हुए हो, मुती हुए हो, तुम इस्लाम ले आए, ईमान नहीं ले आए। ईमान ये है कि मुकम्मल हर गैब पे ईमान लाए, अल्लाह पे, जन्नत पे, दोजख पे, फरिश्तों पे, हर उस चीज़ पे जो अल्लाह ने जिक्र किया, जो हम नहीं देख सकते, हमारे हवास उसको छू नहीं सकते, उस पर ईमान लाए, फिर उस पर साबित कदम रहे, उसमें जरा बराबर उसमें है कि जरा बराबर शक न किया, और उसके बाद अपनी जान और माल से अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया, वो मोमिन है। मोमिन हम नहीं हैं, मोमिन वो है कि ईमान लाए हर चीज पे, अल्लाह पे, रसूलों पे, किताबों पे, फरिश्तों पे, जन्नत पे, दोजख पे, हर चीज, तकदीर के छिप्र, हर चीज पे जो हम नहीं देख सकते, उस पर ईमान लाए और यकीन धरती बराबर शक नहीं किया, उसके बाद अपनी जान और मार से जिहाद करे। सूरह फुरकान में है, रसूल कुरान के जरिए जिहाद कीजिए इनसे। कुरान तलवार है, कुरान तलवार है ना, कुरान की दलील दे के जिहाद कीजिए इनसे, ये भी जिहाद है। आप अल्लाह के रास्ते में बात करें, जिहाद है। आप अल्लाह के रास्ते में लिखें, जिहाद है। आप अल्लाह ताला लोगों की मदद करें, जिहाद है। तो अल्लाह के अपने जानो माल से, आप पैसा से कीजिए, आपका पैसा नहीं है तो अपनी मेहनत करके कीजिए। जब ये हो जाएगा तब मोमिन है। अल्लाह का वादा मोमिनों से है, मुसलमानों से नहीं है। वला तहनु वला ताहज़नु अंतुम अलऊन इन कुंतुम मोमिनीन, रंजिदा मत हो, गम मत करो, आखिरकार तुम ही भी कामयाब होगे अगर तुम मोमिन हो। शर्त लगा दी मोमिन होने की, हम अपनी देख लें अपने हम कितने मोमिन हैं। तो असल मकसद बेसत का ये था कि इस दुनिया से जुल्म का खात्मा, इस दुनिया से नाइंसाफी का खात्मा, इस दुनिया से बुराइयों का खात्मा, इस दुनिया से बेशर्मी का खात्मा, इस दुनिया में इंसान पसंद अल्लाह की हुकूमत कायम करना, और रसूलल्लाह ने कायम की। आपके बाद 30 साल खुलफाए राशिदीन ने कायम रखी, उसके बाद हजरत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने की, उसके बाद 1000 साल तक मुसलमान किसी न किसी तरह करते रहे। मुसलमान वाहिद उम्मत हैं जो मारूफ दुनिया पर 1000 साल हुकूमत की, कोई और कौम नहीं की दुनिया पर। और उसके बाद क्या हुआ, बकौल इकबाल के, आज तुझको बताओ मैं तकदीर उम्म क्या है, उम्मतों की तकदीर क्या है, शमशीर और सिन्ना अव्वल ताउस और बाकर। आइए, मेरी उम्मत की तकदीर ये है कि पहले शमशीर, पहले तलवार भाला, बाद में नाच गाना, हमने भुला दिया, नाच गाने में पड़ गया। अब ये तो हो गया। मैं आपको जो है, मैं कुछ गैर मुस्लिमों को सुनाना चाहता हूँ। फ्रांस का बहुत बड़ा दानिश्वर था लामार्टिन, उसने कहा कि अगर मकसद की बुलंदी, वसाइल की कमी और नाकाबिल यकीन नतायज किसी इंसान को बड़ा पाने के लिए पैमाना है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के कोई दूसरा नहीं है दुनिया में। लामार्टिन बोल रहा, बहुत बड़ा दानिश्वर। गांधी ने जब सरकार से उनकी सीरत पढ़ी, तो उन्होंने 2 जिल्दों में थी, उन्होंने कहा कि ये पढ़ने के बाद मैं ये कहने पे मजबूर हूँ कि इस्लाम तलवार से नहीं फैला, यह रसूल की सादगी, बेकौफ़ी, अल्लाह पर मुकम्मल ईकान और आपके मशीन पर यकीन ने महकम इंसानों से रहम दिले का सलूक की बिना पर पहुँचा। जब 2 जिल्द खत्म गए तो गांधी लिखते हैं कि यंग इंडिया में काश और कुछ मुझे इसके के लिए मिलता। अमेरिकन माहिर नफ्सियात डॉ जूल्स मैसरमैन कहता है कि अगर शायद दुनिया की सबसे अजीम लीडर
जिनके क़ियादत जिनमें क़ियादत की सारी खुशियात थी तो मोहम्मद सलाम थी। अमेरिकन मौरिख माइकल हार्ट लिखता है, उसने किताब लिखी 100 रैंकिंग ऑफ मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सन इन हिस्ट्री, दुनिया के वो 100 आदमी जिन्होंने इंसानियत पर सबसे गहरी छाप छोड़ी, उन्हें किताब लिखी। और उसमें मूसा भी हैं, उसमें जो है आइंस्टाइन भी है, कार्ल मार्क्स भी है, और सब उसमें हजरत उमर भी हैं, गांधी भी। उन्होंने कहा कि मैं मजबूर हूँ कि वाहे शख्सियत दो दीनी और दुनी तालीमात में सबसे ज़्यादा गहरी छाप इस दुनिया कायनात दुनिया में किसी के, तो मोहम्मद सलाम की, लिहाजा मैं उनको नंबर एक जगह दे रहा हूँ। स्कॉटलैंड का मौरिख थॉमस कार्लाइल हैरान है कि एक शख्स 23 साल की कलील मुद्दत में जाहिल और लड़ाकू कबीलों को दुनिया की सबसे ताकत और मोहज़ीब कौम कैसी बना सकता था। और उसने अपनी किताब हीरो एज प्रॉफिट में ये टीका आप एक खामोश और अजीम तरीन हंसते थे। इसी तरह हिस्ट्री ऑफ सरासिन में एडवर्ड गिबन और साइमन लिखते हैं कि आपके सरकार की तारीफ में लिजुबलिसा हैं। बर्नार्ड शॉ लिखता है कि मैं इस अजीम शख्स के बारे में पढ़ा, ईसाई बोलते माजल्ला अल्लाह माफ़ करे मुँह में खाक के माजल्ला दज्जाल से तजबी देते सरकार को हमारे मुँह में खाक। वो कहता है कि मैं मानने पर मजबूर हूँ कि यह एंटी क्राइस्ट नहीं है, अगर आज ये मोहसिन इंसानियत है, अगर आज दुनिया में तो दुनिया के सारे मसाइल हल कर देते। ये बात नेपोलियन ने कही फ्रांस का जनरल। जर्मन शायर गोते उसके बारे में लोगों को कहता है 23 साल की उम्र में शायद इस्लाम को कर लिया। वो रहता है कि शबे कदर जिसमें कुरान उतरी मेरा दिल करता है इसको कि जश्न की तरह मनाऊं। इस तरह मॉन्टगोमरी वाइट मैंने शुरू में कहा कि इसकी किताब मोहम्मद एट मक्का में, और ईसाई में भी केरन आर्मस्ट्रांग का मैंने कहा। इसके अलावा मैं नाम पढ़ दूंगा, बर्ट्रंड रसल, कास्टलोबॉन, जॉन गेट, नेपोलियन, स्वामी विवेकानंदा, स्वामी आचार्य राजनीश, टॉलस्टॉय मशहूर जो है रशियन में, एचजी वेल्स, आइंस्टाइन, ये सब ये सारे लोगों ने जो है हुजूर की तारीफ की है। वह रफाना लगा जिक्र, हमको जुलूस की ज़रूरत है हुजूर को, जुलूस की ज़रूरत है, जिनकी मदद सराई हम ही नहीं सारी कायनात कर रही है मुखालिफ। कार्टून बनाया, कार्टून बनाने वाला मुसलमान हो गया, कार्टून बनाने में इस्लाम कबूल कर लिया। अब बोला मक्के गया हज को, सरकार के मैं बोला मेरे को शर्म आ रही सरकार पास जाने के लिए, कैसे जाऊं। तो अल्लामा इकबाल ने भी एक बार लिखा था, तू गनी हर दो आलम मन फ़कीर, तू मालदारों का मालदार है मैं फ़कीर हूँ, रोज़ महशर उज़्र हाय मन पज़ीर, हशर के दिन मेरा हुज़ूर कबूल कर ले मुझे माफ़ कर दे, या अगर बीनी हिसाब नागुज़ीर, लेकिन तू हिसाब ये बगैर किसी को नहीं छोड़ता, अब निगाहें मुस्तफ़ा पिन्हा बगीर, हुज़ूर के सामने मेरा हिसाब मत ले, उनके सामने जाते मुझे शर्म आ रही है कि मैं कितना गुनाहगार बंदा हूँ, उनका उम्मती हूँ। हमारे पास क्या है, 12 रबीउल अव्वल, दावतें, बिरयानी, हुबूली, जुलूस, चरागाँ, झंडे, जलसे, लेकिन पैरवी नहीं, पैरवी नहीं है। आप होंगी और ये भी भूल गए कि वो सरकार ने फरमाया वो हम में से नहीं जो नमाज नहीं पढ़ता, फरमाया वो मोमिन नहीं जिसके दिल में शहादत की तमन्ना नहीं, जिसने कुरान के अलावा कहीं और से हिदायत हासिल करने की कोशिश की, उसको सिवाय गुमरे के कुछ नसीब नहीं होगा। तुम मुझको जबान और शर्मगा की जमान दो कि ऐसे गलत काम नहीं लोगे, मैं तुमको जन्नत की जमानत दूंगा। रात होती अपने घर वालों को लेकर घर में बंद हो जाओ, बुलाओं का नुजूल होता है, बेहतरीन शादी वो है जिसमें कम खर्च होता है, इस पर अमल करते हम, मैं 100 हदीस से बता दूंगा अमल करते हम। हमारी शादियाँ रसूल के कौल के मुताबिक हैं, एक एक शादी हाल का किराया एक एक दिन का 2-2, 4-4 लाख, 5-5 लाख है। और अगर कोई शख्स अपील करे कि भाई ये जुलूस मत निकालो, इसकी बजाय जो ये पैसा जमा करके गरीब बच्चियों की शादियां कर दो, इस्लाम के प्रोफेसर कृष्णा के किताब लेके गैर मुस्लिम में तकसीम करो, उसके पीछे पड़ जाते सारे लोग, ये झुब्बा दस्तार वाले और ये पॉलिटिकल लीडर, ओ गुंडों को भेजते उसके घर पर। ये मैंने देखा है गुलबर्गे में देखा है, जब 12 रबीउल को उन्हें एक साहब ने कहा कि ये मत करो भाई, उनके ऊपर हंगामा हो गया पूरा, वो आदमी का घर से निकलना मुहाल हो गया। ये दीन ही है, दीन ही है, तुम मुसलमान हो, चोर है हो गए दुनिया से मुसलमान नाबूद, हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद, वजह में तुम हो नसारा तो तमदन ने हनूद, ये मुसलमान जिन्हें देख के शर्मा यहूद, यूँ तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो बताओ तो मुसलमान भी हो। मैं जानता हूं कि ये आपका छोटे लोग हैं, यहाँ पे कम लोग हैं, सॉरी माफ़ करना, छोटे नहीं कम लोग हैं, बड़े मन में जाऊँगा तो मेरे पीछे भी पड़ जाएंगे, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आईने जवां मर्दा, आईने जवां मर्दा, हक गोई हो बेबाकी, अल्लाह के बंदों को आती नहीं रुबाही। इकबाल ने और कहा था,
अपने भी नाखुश, मुझसे बेगाने भी नाखुश। मैं जहर हिलाल को कभी कहना सका खन, आप मुझे जहर दे रहे हो बोलेंगे मीठा बोलो, मैं नहीं बोल सकता। सारे लुधियाने में कहा था कि दुनिया ने तजुबा तो हवादिस की शक्ल में जो कुछ मुझे दिया है वो लौट आ रहा हूँ मैं। आप मुझे तल्ख देंगे कड़वा देंगे तो कड़वी जुबान निकलेगी, मीठा देंगे तो मीठी, आप अमल से मिठाई दो तो मेरा मीठे अल्फाज निकलेंगे। अमल हमारा अगर, मैं भी आप में शामिल हूँ, अमल हमारा अगर ख़राब है हमारे घर का तो कड़वी बातें जुबान से निकलेगी। जो डरते हैं क्रब से दुनिया से नहीं डरते, जान ले के हतीले पे फिरते हैं सौदाई। अरे जब मर्जी कत्ल कर दो, हमारे क्या हमारी तो हमारी जिंदगी की इब्तदा वहाँ से है। मौत मौत हमारी जिंदगी की इब्तदा है। हमारे पास सर पे खाक डालना नहीं होता, चीख पुकार नहीं होती। एक हदीस में अखबार में पढ़ा था अभी मुंशी में, अगर आप चीख पुकार रोना जगना करें तो मैयत को तकलीफ होती है, सरकार ने मना फरमाया है। और ये भी कि साहब फलां साहब का सिलसिला पकड़ लो जन्नत में चल जाएंगे, सैयद जादे आप जम्मत जन्नत में चल जाएंगे। सैयद जादे रोज तवाइफ के पास सो रहे हैं, शराब पी रहे हैं, जुआ खेल रहे हैं, मुझे सैयद जादे जन्नत में चल जाएंगे। और सरकार फरमाए फातिमा अमलू, अरे रसूल की बेटी अमल कर ले मैं नहीं बता सकता तुझे, अरे रसूल की फूफी अमल कर ले मैं नहीं बचा सकता तुझे। सरकार ये करे हम करे सब सिलसिला ऐसे लगे हुए जन्नत में चले। कुरान में है, तुम समझते जन्नत में दाखिला ऐसे ही मिल जाएगा? पिछली कौमों पे इतना जुल्म हुआ, यहाँ तक कि आरे से चीरे गए, वो चीख पड़े अल्लाह की मदद कब आएगी? तब अल्लाह ने क्या क्या अल्लाह के रसूल ने क्या बाहर चाहती है अल्लाह की मदद। इस्लाम ये रस्म और रसूम और रिवाज का नाम नहीं है, तीसरा बीसवां दसवां चालीसवां करने का नाम नहीं है। इस्लाम जो है आप उर्स चरागा करने का नाम नहीं है, उस इस्लाम जुलूस का नाम नहीं है। इस्लाम एक इनकलाबी मजहब है। दुनिया में तीन इनकलाब आए, एक फ्रेंच रिवोल्यूशन, एक कम्युनिस्ट रिवोल्यूशन, एक मोहम्मद मुस्तफ़ा सलाम का रिवोल्यूशन। लेकिन 30 साल में कोई रिवोल्यूशन हर लिहाज से मुकम्मल था, अखलाकी तौर पर, मादी तौर पर, माशी तौर पर, हर लिहाज किरदार के तौर पर। तो एक ही रिवोल्यूशन था जो कामयाब हुआ, वो था मोहम्मद सलाम का रिवोल्यूशन। फ्रेंच रिवोल्यूशन फेल होगा, इंडस्ट्रियल कम्युनिस्ट रिवोल्यूशन 70 साल में कम्युनिज्म खत्म हो गया दुनिया से। लेकिन 15-7 साल हो गए, गई गुजरात में भी और रसूल उम्मी का, अंबिया के सरदार का रिवोल्यूशन आज भी चल रहा है किसी भी हालत में क्यों ना हो। और रिवोल्यूशन इंशाल्लाह क़यामत तक को ख़त्म नहीं कर सकेगा। लेकिन एक इकबाल का वृक्ष सुना था, ये उम्मत रवायात में खो गई, हकीकत खराफात में हो गई। हकीकत छोड़ बैठे, कुरान छोड़ बैठे, हदीस छोड़ बैठे, सीरत छोड़ बैठे, खराफात। साहब बोले तीन बजे रात से उठ के अल्लाह अल्लाह करो। इकबाल बोलते हैं ये जिक्र नीम शबी मुराकबे सुरूर, जिक्र नीम शबी मुराकबे सुरूर, तेरी खुदी के निगाह बहा तो नहीं तो कुछ भी नहीं। शैतान अपने शागिदों से कहता है मस्त कर दो जिक्र फिक्र सुबह गाही में से, सुबह उठा के अल्लाह अल्लाह करते बिठा दो, पुख्ता तर कर दो मिसाज खान खा में बिठा दो, दुनिया पे हुकूमत करने गया। दुनिया अल्लाह ताला कुरान में करें दुनिया तुम्हारे लिए पैदा की, तुम दुनिया के लिए नहीं पैदा किए गए, दुनिया तुम्हारी है, लिहाजा हुकूमत करना तुमको है। आज महकूम हो गए तुम सारी दुनिया में। अगर आप जिस्मानी तौर पर आज़ाद है तो जहनी तौर पर आप इसके महकूम हैं, आप गुलाम हैं विश्व के, आप विश्व के मुकम्मल तौर पे गुलाम हैं। हम अगर सूफिया बुजुर्गों का भी नाम लेते हैं, हजरत मोहिद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, हजरत निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, मेरी बातों से लोग समझते हैं कि मैं बुजुर्गों का ख्याल नहीं, मैं उनका बहुत ख्याल हूँ, उनके जूते की धूल भी मुझसे बेहतर है। लेकिन क्या हम उनके बुजुर्गों की तालीमात पर अमल करते हैं या चरागा करते हैं? आज काय का जुलूस, संदल का जुलूस है, आज फना का जुलूस है, कब्र के ऊपर संदल और गुलाब से छिड़का हो रहा है। और जब उर्स ख़त्म होता है तो करोड़ों के टोकरियों में, थैलों में भर के रकम जाती है मुर्शद के घर पे। माफ़ करना मैं बहुत तल बोलता हूँ, मैंने देखा है इसलिए बोल रहा हूँ, मैंने अपनी आँखों से देखा है, नाम नहीं लूँगा किस जगह का। मैं ये भी जानता हूँ कि साहब ज़िंदगी बहुत मसरूफ़ हो गई, वक्त नहीं है इंसाफ के पास। लेकिन मोबाइल में एक घंटा खेलने के लिए वक्त है,
टीवी में फुटबॉल मैच देखने के लिए वक्त है, दोस्तों के साथ बैठ के ताश खेलने में वक्त है, गपबाजी में वक्त है, मुशायरों में वक्त है, अगर वक्त नहीं है तो कुरान पढ़ने के लिए वक्त नहीं है, बच्चों को कुरान पढ़ाने के लिए वक्त नहीं है, सीरत पढ़ाने के लिए वक्त नहीं है, सहाबा की सीरत पढ़ाने के लिए वक्त नहीं है, हदीस पढ़ाने के लिए वक्त नहीं है, दीन की बातें सिखाने के लिए वक्त नहीं है, बाकी हर चीज़ के लिए वक्त है, मसरूफ़ ज़िंदगी में भी वक्त है, लेकिन ये वक्त है तो नहीं है। कल कब्र में इसका जवाब देना पड़ेगा, ये जवाब देना नहीं पड़ेगा कि तुमने 10 उम्रे किए, ये जवाब देने पड़ेगा कि तुमने अपनी औलाद की तरबियत अच्छी की कि नहीं की, क्योंकि हदीस है कि तीन चीज़ें बाकी रहती इंसान की और कोई चीज़ बाकी नहीं रहती, एक उसका अमल, दूसरे उसकी नेक औलाद, तीसरी ऐसी चीज़ आपने सराय बना दी, कुआं खुदवा दिया, जिसका बेहतरीन किताब लिख दी, अच्छा मदरसा बना दिया, जब तक चलेगा लोग वहाँ से फारिग तहसील हो गए तब तक आपको मिलता रहेगा उसका। लेकिन सवाल ये पैदा होता कि आप मौलवियों के मोहताज हो गए, कुंतु खैर उम्मती नुखरी जितना, तुम बेहतरीन तो उम्मत उठाई गई हो, तुम्हारा काम भलाई बुलाना पुराना हर उम्मती के लिए है, आपसे कितने कहा कि इमाम करो, आपके पास नहीं है कि आप चार आदमी जा रहे हैं सफर में और आप जो है नमाज़ होगा तो किसी को भी आगे बढ़ा दो नमाज़ पढ़ने के लिए, अगर बारिश हजरात को माशाल्लाह जो शरीयत के हैं लेकिन उनको अगर पढ़ाना नमाज़ नहीं आता तो मेरी बेरोज आदमी को आगे बढ़ के नमाज़ पढ़ाना पड़ता, मैं मौलवी तो नहीं हूँ, तो किसने कहा मौलवी प्रोफेशन बनाने के लिए मौलाना के पास जाने के लिए, आपको किसने मना किया कुरान पढ़ने के लिए, हदीस पढ़ने के लिए, सीरत पढ़ने के लिए, फिक्र पढ़ने के लिए, कौन रोका, कितने रोका है? इसलिए इकबाल ने कहा था वो जमाने में मौजूद थे मुसलमान होकर और तुम खार हो गए तारीख कुरान होकर। मैं एक छोटी सी मैंने कोशिश तो की, एक छोटी नात है, अभी दो मिनट अभी तो टाइम है, पांच सात मिनट है, अल्लाह को एक सुना देना चाहता हूं, आप जरा गौर से सुने। दिलों की जगमगाहटे मेरे नबी का फैज है, दिलों की जगमगाहटें मेरे नबी का फैज़ है, लबों की मुस्कुराहटें मेरे नबी का फैज़ है, जहाँ की ये सजावटें मेरे नबी का फैज़ है, फ़ज़ा की गुनगुनाहटें मेरे नबी का फैज़ है, बाहर की ये आहटें मेरे नबी का फैज़ है, मेरे नबी का फैज़ है, मेरे नबी का फैज़ है, ये खलबतें जलबतें मेरे नबी का फैज़ है, ये रातों दिन इबादतें मेरे नबी का फैज़ है, मुसर्रबतें और आहतें मेरे नबी का फैज़ है, मुरवतें मोहब्बतें मेरे नबी का फैज़ है, ये जुरतें अजीमतें मेरे नबी का फैज़ है, मेरे नबी का फैज़ है, जहाद के वलवले मेरे नबी का फैज़ है, बातिल के साथ मारे के मेरे नबी का फैज़ है, शहादतों के मरहले मेरे नबी का फैज़ है, गाजियों के काफिले मेरे नबी का फैज़ है, कदम कदम ये फैसले मेरे नबी का फैज़ है, मेरे नबी का फैज़ है, मेरे नबी का फैज़ है, कुफ्र मुझ पे बेअसर मेरे नबी का फैज़ है, ना एहतियाज चारा घर मेरे नबी का फैज़ है, इज्जत मिली मुझे अगर मेरे नबी का फैज़ है, चला हूँ कि हक की राह पर मेरे नबी का फैज़ है, ईमा से हूँ मैं बहरावर मेरे नबी का फैज़ है, मेरे नबी का फैज़ है, मेरे नबी का फैज़ है। और बहुत बड़े शायर थे अहमद नजीम कासमी, कहा कि मैं इस एजाज के लायक तो नहीं हूं लेकिन मुझको हमसाए गए ये गुम्बद खिजरा दे दे, मुझे आपके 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 पड़ोस में जगह दे दो, आपको भी पड़ोस में जगह मिल सकती है, ये मत सोचिए, क्योंकि सरकार ने फरमाया किसी ने तीन बेटियों की परवरिश की, पढ़ाया लिखाया, लोगों ने पूछा दो की भी अगर लोग एक पे की भी और वो उसको दीन सिखाया दुनिया सिखाई उसकी शादी भी अच्छा कर दिया तो मेरे साथ जन्नत में ऐसे रहेगा जैसे दो उंगलियाँ हैं, आपने फरमाया कि ईमानदार ताजिर और मैं जन्नत में ऐसे रहेंगे, कितने चीज़ों के बाद ने कहा कि तुम मेरे साथ रहोगे, किसने आपको रोका, क्या आप नहीं बन सकते, कोशिश नहीं कर सकते, अगर अल्लाह ताला ने हमारे अगर 100% अच्छाई लिखी अगर आप 80 भी कर लिए तो कामयाब हो गए, लेकिन आप 40 करें तो नाकाम हो गए। आपको वदियत है, कौन कहता है आप में हर एक कर सकता, अपने घर में तो कर सकते, अपने घर में तो बच्चों को बोल सकते, अहलो आयल को बोल सकते, खानदान वालों को बोल सकते, घर में महीने में एक बार एक दावत करके छोटी मोटी सबको जमा करके बोल सकते, ये किसने रोका है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि जो है वो ये उसके लिए मौलवी साहब ही तशरीफ लाएं, ठीक है वो आलम अपनी बात करेंगे हम अपनी बात करेंगे, हुजूर ने फरमाया था करेक शोरीदा ख्वाबगाह है नबी पे रो रो के, अल्लाह बाल में फरमाया करेक शोरीदा ख्वाबगाह है नबी पे रो रो के कह रहा था, ये मिस्र हिंदुस्तान के मुस्लिम बिनाए मिल्लत मिटा रहे हैं, ये रहरवान हरी में मगरिब, ये वेस्टर्नाइज मगरिब के जो गुलाम हैं, हज़ार रहबर बने हमारे, हमें भला उनसे वास्ता क्या, दो टुट से नाश ना रहेंगे,
یہ غضب ہیں یا مرشدان خود بھی، خدا تیری قوم کو بچائے، بگاڑ کر تیرے مسلموں کو یہ اپنی عزت بنا رہے ہیں، سنے گا اقبال کون ان کو، یہ انجمن ہی بدل گئی ہے، نظر زمانے میں آپ ان کو پرانی باتیں سنا رہے ہیں۔ اور فرمایا تھا، اٹھا اقبال مدرسہ و خانخواہ سے نمناک، روتے اٹھا نہ زندگی نہ محبت نہ معرفت نہ نگاہ۔ سمجھے صاحب، میں نے دیکھا ہے اعظم گڑھ کے مدرسے کے فارغ طالب علموں کو دیکھا ہے آج جامعہ ملیہ میں، میں وائس چانسلر کا ایڈوائزر تھا 4 سال، آنسو خون آنسو کے ہوتا تھا کہ 10 صحابہ کے نام یاد نہیں مدرسے کے طالب علم ہیں۔ میں نے اوکھلا کی مسجد گلی میں ایک مسجد دیکھا، بہت بڑی، مغرب کی نماز ہوئی، 25-30-40 بچے بیٹھے، بچے قرآن پڑھ رہے ہیں، مولانا موبائل سے چلے ہوئے ہیں۔ کیا کہوں، کیا کہیں، کس بات کا رونا روئیں، قدم قدم پہ دل ٹوٹا ہے۔ اپنا اپنا جائزہ لیں، اپنے گھروں کا جائزہ لیں، اپنے خاندان والوں کا جائزہ لیں۔ بہت عمریں ہیں، بہت حج ہیں، بہت، رمضان میں تو مسجد میں جگہ ہی نہیں ملتی، رمضان ختم ہوتی دوسری صبح سے کوئی نہیں آتا، تو آپ بندے اللہ کے ہیں کہ رمضان کے ہیں؟ اللہ کے بندے رہے تو ہمیشہ آتے مسجد میں، چلو کام ہے باہر رہ کے بعد میں آ کے پڑھ لیتے، لیکن رمضان کے بندے تو رمضان میں آتے بعد میں دوسرے سے غائب ہو جاتے۔ صحیح ہے کہ غلط ہے؟ علامہ اقبال کی دعا ہے، بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سور حرم لے چل، ہم بھٹکے ہوئے ہرن ہیں، بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے، پھر وہ عرب کی وسعت دے دے، یہ شہر میں نپٹ کے رہے گا، دنیا میں کھو کے رہے گا۔ اللہ دنیا کے بکھڑوں سے نجات دلا کر ہم کو اپنے اور اپنے حبیب کے کام کے لیے منتخب کر لے، اور ہماری کوششوں کو قبول فرما لے، ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائیں، اور ہماری مغفرت فرما دیں، ہمارے والدین کی مغفرت فرما دیں، اور تمام اکابرین دین کی مغفرت فرما دیں، خو کسی مسلک کے ہوں جنہوں انہوں نے اللہ کے رسول کا کام کیا ہے۔ میں مسلکوں کو نہیں مانتا، میرا مسلک ایک ہی ہے، وَبِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور اختلاف مت کرو، اور میرا مسلک ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور کوئی مسلک نہیں ہے۔ میں سب کو مانتا ہوں، ان کے پاس حدیث ہیں، آپ کے پاس بھی حدیث ہیں، آپ کا کام سمجھا دینا یہ غلط ہے، اس کے بعد آگے آپ کا کام نہیں ہے، آپ کا کام ختم ہو گیا، وہ اپنی خبر کا جواب آپ دیں گے، آپ کی خبر کا جواب آپ دیں گے۔ نہیں تو آپ لڑتے رہو، ببی ابلا جمیا میں وہیں آگے ہیں، لیکن اگر تم آپس میں لڑتے رہو گے تو تم ہمیں پھوٹ پڑ جائے گی، اور دوسرے تم پہ غالب آ جائیں گے۔ آج سارے لوگ غالب آ گئے، کہیں امریکہ غالب آ گیا، کہیں روس غالب آ گیا، کہیں اسرائیل غالب آ گیا، کہیں مودی غالب آ گیا، اور غالب آئیں گے۔ پٹکے رہو، حیا سلام میں لگے رہو، رفع ایدن میں لگے رہو، کھڑے رہ کے سلام پڑھنا نہیں پڑھنا اسی میں لڑتے رہو، لڑتے رہو خوب، دین کو پھیلانے کے لیے مت لڑو، قرآن حدیث پھیلانے کے لیے مت لڑو، اسی میں لڑتے رہو۔ یہ میرا بیان ان لوگوں سے بھی ہے، آپ پہنچا سکتے ہیں جو تفرقہ کرتے ہیں، جو باتیں کرتے ہیں، وہ اہل حدیث ہیں، وہ اہل سنت والجماعت ہے، وہ شافعی ہے، وہ فلاں ہیں، وہ دیوبندی ہے، وہ بریلوی ہے، لعنت ہے ایسے بولنے والوں پہ۔ تمہارا کام صحیح بات پہنچا دینا، پہنچا دو، تم سمجھتے ہیں بریلوی غلط ہے تو پہنچا دو، اس کے بعد تمہارا کوئی فرض نہیں ہے، تم ان پہ ان کا جواب دینے والے نہیں ہو تم۔ میں مونات بھنجن گیا، جمعہ کا دن تھا، بہترین مسجد، بولا چلو، بولے اہل حدیث کی مسجد، میں تو بول میں یہ پڑھوں گا، میں تو ان کے پیچھے نماز پڑھوں گا۔ نظام الدین در گیا، بولا ارے ارے یہ خبر پر رسوں گی، بولا ان کے پیچھے نماز پڑھوں گا۔ میں نماز میں تو سورہ فاتحہ ان الحمد اور قل اللہ پڑھ رہے ہیں، اور کیا کر رہے ہیں، اس کے بعد جا کے سجدہ کرتے کرنے تو میں نہیں کرتا، چلے آؤں گا۔ ہاں امام شافعی، امام ابو حنیفہ کے مزار پہ گئے، رفع دین نہیں کیا، ان کے لوگ، ان کے ماننے والوں نے کہا کہ کیا کیا آپ، آپ تو ہمیشہ رفع دین کے بارے میں اتنی دلیل پیش کرتے ہیں۔ کہا کہ ابو حنیفہ کے مزار پہ آئے، اس لیے آج ان کے طریقے سے نماز پڑھ لی، یہ ہمارے اکابر کا طریقہ تھا، اور ہمارا طریقہ کیا ہے، اتنی اتنی بات پہ لڑی ہے، اور دین پہ نہیں ہے، شرک پہ لڑی نہیں ہے، شرک پہ نہیں ہے لڑی، توحید پہ لڑی نہیں ہے، رسالت پہ لڑی نہیں ہے۔ تفرقہ ہے کہاں، آپ اکیلا کو نہیں مانتے، بریلوی ایک اللہ کو نہیں مانتا، دیوبندی نہیں مانتا، تبلیغ جماعت، جماعت اسلامی، اہل حدیث، اہل سنت ایک اللہ کو نہیں مانتے، ایک رسول کو نہیں مانتے، ایک کتاب کو نہیں مانتے، ایک حرم کو نہیں مانتے، پھر تفرقہ کہاں ہے؟ لائے آنے باتوں میں آپ نے تفرقہ پیدا کر لیا۔ اللہ ایک،
منفعت اس قوم کی ایک ہے, منفعت اس قوم کی ایک ہے, نقصان بھی ایک, ایک ہی سب کا نبی, دین بھی, ایمان بھی ایک, حرم پاک بھی, اللہ بھی, قرآن بھی ایک. کیا بڑی بات تھی, ہوتے جو مسلمان بھی ایک. تفرقہ بندی ہے, کہیں اور کہیں جاتے ہیں. کیا زمانے میں ان پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ ارے آپ کو کس نے دیا حق جو دوسرے پہ زبردستی کرنے کا؟ آپ کو کس نے دیا حق کہ بی اگر ایک وقت کھانا نہیں پکا ہے, صحت خراب ہے, تو اس کو مارنے کا؟ کس نے دیا حق آپ کو یہ؟ دین کا نماز نہیں پڑھتی اس وقت تو آپ ایک لفظ نہیں بولتے, کھانا وقت پہ نہیں دے تو آپ اس کو مارنے لگ جاتے. میں وہی باتیں بولتا ہوں جو میں دن رات دیکھتا ہوں. میں اور میرے اللہ کے فضل سے سارا ملک گھومتے رہتا ہوں. کوئی مہینہ ایسا نہیں ہے کہ جب میں باہر نہیں جاتا. بس آپ سزا سے ایک استدعا ہے, میری گزارش ہے, میری مغفرت کی دعا کریں. موت تو کبھی بھی کسی وقت آ سکتی ہے, نہیں معلوم, لیکن عمر بڑھتے جاتی ہے تو نزدیک آ جاتا ہے. اللہ واسطے میری تعریف مت کریں, میری مغفرت کی دعا کریں کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. بہت بڑا گناہگار بندہ ہوں, اس کے اپنے رب کا بندہ ہوں, اس کے حبیب کا غلام ہوں, شہدائی ہوں, لیکن گناہگار ہوں. میرے گناہوں کو معاف کر دے, اللہ میری مغفرت فرما دے. حبیب کے صدقے میں ہم سب کی مغفرت فرما دے, ہم کو معاف کر دے. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم.